डिफिकल्ट हो रहा है। स्नो एकदम फेस पे आ रही है, या तो पूरा ही ऐसे घूंघट जैसे लेके चलो। ओह गॉड। अब दृष्टि का समझना है, मुझे बोलती मम्मा स्नो नहीं होना चाहिए बिकॉज मेरी आइज पे हर्ट करता है। ओके, इट्स अ गुड फीलिंग। अच्छा लगता है स्नो में। ये स्नो हो रही है। सी सिद्धार्थ तो पूरे वाइट हो गए। पूरा जैकेट। ये हमारा फर्स्ट स्नो में ऐसा वॉक है डॉक्टर मीटअप के बाद। हमने सोचा क्यों ना स्नो हो रही है तो उसके मजे लिए जाए। जस्ट सी दिस, वाओ। ओह, इट वाज कूल। सीधा के हाथ जम गए। जस्ट सी द व्यू मैन। हैप्पी स्नो डे।